comprehensive, not many points, both political and academic, have been discussed here. Jalani, then Prabhesh, Amit, Nandita, and Nikhil. And of course, Anshu has been, Javed, of course, for this. There are three parts to this theme. The one is citizenship, the second is security of this, and the third, of course, is CAA, the Amendment Act, which is now purely has become political, and what we are doing here is the counter narrative to this ongoing movement, basically launched by Congress, then of course the left, and including the AAP party and others. Let me begin. Citizenship in India begins from 1892. We must know this. Just one bullet points, I'll say. The passport begins around after First World War, 1920. First time the citizenship and the passport begins. Passport is linked with citizenship. Begins in America in 1865. In India, 1920, Passport Act. 1892, the popular electorate with the presidency towns and the municipalities elections. This is one. The second is the security in the name of, because these are interlinked. Security is interlinked with citizenship. So the question of protecting one's citizens comes with these all passport acts, etc. Regulating, basically to regulate the entry of the outsiders. This is not something of independent or the post-colonial India or the independent India. This has begun from the colonial times itself. So let's keep it in mind, the historical trajectory. The second is the idea that, particularly this idea of minorities, the very concept, the thematic concept of minorities, how it was began, कहाँ से शुरू हुआ? जो क्योंकि आज एक particular only Muslims who are treated as minorities, जहाँ से ये problem शुरू होता है, which the Constituent Assembly should have abolished it, the very concept of minorities. First time constitutional process 1909 के act से आ रहा है. हनाफी स्कूल औरंगजेब का क्रिएट किया हुआ था, 1670 से शुरू होता है, 40 साल लगे, 1710 आते आते हनाफी स्कूल बन रहा है भारत में. उसके पहले यहाँ पे और शरीयत एक्ट आया है 1937 में जब पास हुआ, और 10 साल लगे उसको लागू होने में, 37 to 47. कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में अंबेडकर ने यह कहा था कि उसी तरीके से जिस पैटर्न पे शरीयत एक्ट लागू हुए हैं, उसी पैटर्न पे यूनिफॉर्म सिविल कोड को भी लागू किया जाना चाहिए, विच वॉज कीपिंग इन माइंड द पार्टीशन दैट वॉज नॉट एक्सेप्टेबल टू द कांग्रेस लीडरशिप. एक दो फैक्ट्स और तुम्हें बता दें, 28% आबादी 1945-46 में वोटिंग राइट्स का और वोट दिए थे, 28% who had voted in December 1945 for the Imperial Assembly and in 46 January for the Provincial Assembly. और दोनों मिला के जो टोटल आबादी थी जिनको वोटिंग राइट्स था वो 28% only थे, that roughly comes to 3.5 करोड़ की आबादी ने वोट किया था. उस 3.5 करोड़ की आबादी में रफली 77% मुस्लिम्स ने पार्टीशन के लिए उसको वोट किया था जिना. मैं तुम्हें केवल फैक्ट्स एंड फिगर्स दे रहा हूँ, तो तुम क्रॉस चेक कर सकते हो, जो इतिहास से जुड़ा हुआ है बार बार, जिसका टिक रहा था 77% मुस्लिम्स. बट दिस इज वेरी सरप्राइजिंग that despite voting for Pakistan, out of 77%, roughly 67% did not go to Pakistan. South India से completely नहीं गए थे,
और उनकी सोच ये है कि ये प्रॉब्लम जो आज भारत फेस कर रहा है ये नॉर्थ इंडिया की क्रिएटेड प्रॉब्लम है, दिस नॉट ऑफ साउथ इंडिया। वहां कोई प्रॉब्लम ही नहीं, एटलीस्ट इन द 4-5 स्टेट्स जो साउथ इंडिया के हैं उनमें ये सारा आइडिया है, पार्टीशन का है ही नहीं कहीं से। तो ये भारत में ही रह गए पार्टीशन के बाद भी। चर्चा चली इनफॉर्मल लेवल पे पॉपुलेशन एक्सचेंज की, बट इसको इन्फोर्स नहीं किया गया। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में दूसरा मुद्दा आया कि ये यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, नहीं लागू किया गया। 15 अगस्त को देश आजाद हो गया, अब शुरू होता है मुस्लिम अपीजमेंट का मुद्दा। मैं तुम्हें पटेल को कोट करता हूँ क्योंकि मेरी किताब है पटेल पे। तो वाइल गोइंग थ्रू द कलेक्टेड वर्क्स ऑफ पटेल और जिस तरीके से कांग्रेस ने उनको सप्रेस कर दिया था आफ्टर हिज डेथ इन 1950 दिसंबर, पटेल नेहरू को पत्र लिख के कह रहे हैं कि इन द मेकिंग ऑफ द फॉरेन पॉलिसी रिलीजन शुड नॉट बी फैक्टर्ड इनटू। 48 में आजाद हो रहा या कॉन्स्टिट्यूट किया गया था जिसे आज हम इजराइल कहते हैं, ठीक, मान्यता देने के लिए बार बार पटेल कह रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स इज अंडर द सुपरविजन और कंट्रोल ऑफ प्राइम मिनिस्टर नेहरू, नहीं उनको मान्यता दी गई इसराइल को 48 में। तब ये लेटर लिख रहे हैं कि बिकॉज ऑफ द इंटरनल रिलीजन मुस्लिम्स एंड एक्सटर्नल फैक्टर दैट इज सऊदी अरेबिया एंड द अरब वर्ल्ड, लेट्स नॉट ब्रिंग मुस्लिम अपीजमेंट एंड द रिलीजन फैक्टर इनटू द फॉरेन पॉलिसी मेकिंग। दिस इज द राइटिंग ऑफ पटेल टू नेहरू। उस जमाने में लेटर ये लोग लिखते थे। तो ये एक फैक्ट जहां से शुरू हो रहा है हम देख रहे हैं और उसका नतीजा हुआ एकुमुलेटेड ये सारी चीजें। तीसरा चौथा है, हम सब जानते हैं जिलानी नोज वेरी वेल बीइंग ए ऑर्गेनाइजेशनल मैन, देयर इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग हेट्रेड अगेंस्ट आरएसएस एंड दिस इज नॉट समथिंग न्यू, नॉट न्यू, इवन बिफोर द इंडिपेंडेंस 25 onwards they have a hatred against the RSS, whatever may be the reasons. 47 onwards as the RSS expanded in proportion to its expansion the hatred increases. 96 में खासकर जब पहली दफे 13 दिन की सरकार रही और फिर एक साल की सरकार रही और जिस तरीके से पार्लियामेंट में वाजपेयी को और सारे को उनके अगर आप देखेंगे पता भी होगा आपने देखा होगा, लेटर ऑन वाजपेयी वॉज एक्सेप्टेबल एंड सब्सिक्वेंटली 5-6 ईयर्स अगो व्हेन मोदी टुक ओवर ये और फर्दर हो गया। नाउ सेकंड टर्म पॉसिबिलिटी ऑफ थर्ड टर्म, सो दिस फियर फैक्टर आ गया कि सारा खाना पीना धंधा जितना था वो सारा बंद हो गया। प्रॉब्लम ये हो रहा है कि जितना धंधा है वो एक एक करके बंद होता जा रहा है, खाना पीना जितना था, द स्क्रू इज बीइंग टाइटेंड और उसके रिजल्ट ये आ रहे हैं कि एकुमुलेटेड फैक्टर्स जो है उस पे ये हम देख रहे हैं पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन चल रहा है। तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है ऑफकोर्स यू ऑल नो, आई ट्राई टू, मैंने कोशिश की थी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स से किसी को बुलाने की कहीं सेमिनार में, बट नो वन इज स्पीकिंग अप फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, कोई बाबू आने को तैयार नहीं है। अभी हमारे जो चेयरमैन हैं नृपेंद्र मिश्रा जी, मैंने कहा कि आपसे कुछ बात करूँगी, अरे बाद में इनफॉर्मल बात करेंगे, ये सब बात नहीं करेंगे, बोलना नहीं चाह रहा है कि भीतर की कहानी क्या है, क्योंकि मैं ये समझना चाह रहा था कि पाकिस्तान इंडिया बांग्लादेश ये तो हमें समझ में आ रहा है, दिस इज लिंक्ड विद द हिस्टोरिकल लिगेसी, 47 पार्टीशन का मुद्दा उसमें जुड़ा हुआ है, वो तो हमें समझ में आ रहा था। वाई अफगानिस्तान, ये प्रॉब्लम मैं समझना चाह रहा था कि, और मैं डेटा देना लाना चाह रहा था कि कितने आपके पास सरकार है, सारे डेटा होते हैं, आपके पास सोच क्या थी पाकिस्तान को उसमें जोड़ने की, क्योंकि जब आप अफगानिस्तान को सॉरी जोड़ने की, क्योंकि अफगानिस्तान अगर आप जोड़ रहे हैं एंड देन यू आर सेइंग रिलेटेड विद पार्टीशन, तो क्वेश्चन ये उठा रहे हैं खासकर जो लेफ्ट का दिमाग है
try to understand this, and let's learn from this the ideas of the left. देखो कैसे वो deconstruct करके तोड़ने की कोशिश कर रहा है सारे चीजों को, खासकर जो इस regime की पूरी सोच है उसको. ये उसमें ला रहा है चीन के उइगर्स को, ये इसमें ला रहा है बर्मा के मुस्लिम्स को, ये इसमें ला रहा है श्रीलंका के हिंदूज को. इसलिए मैं समझना चाह रहा था कि व्हाट इज द पर्पस टू लिंक अफगानिस्तान. अफगानिस्तान का हिस्ट्री ये था कि दिस इज ऑल पार्ट ऑफ द इंडिक सिविलाइजेशंस. फ्रॉम बलूचिस्तान सिंध में पहली दफे कासिम घुस रहा है 8वीं शताब्दी में. इंडिक थॉट पे मेरी किताब आ रही है स्टेज से, अनदर 6-8 मंथ से शुड बी आउट. मैं खुद उसमें एक पेपर कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ इंडिक इस्लाम के ऊपर में. सो आई वेंट थ्रू किताबुल हिंद, अल बिरूनी का था, देन ऑफकोर्स आमिर खुसरो और ये सारी चीज़ें, मुजफ्फर आलम जो अभी वहाँ है, पॉलिटिकल लैंग्वेजेस ऑफ इस्लाम, ये सारी उनके जो किताबें हैं. आई वेंट थ्रू दिस बुक द ट्रेवलर्स ऑफ द टाइम एंड देन द मॉडर्न हिस्टोरियंस. दो कंट्राडिक्टरी चीज़ें आ रही हैं, दारा सुखो का देखा, फिर जो उपनिषद वगैरह का ट्रांसलेशन था. तो 1707 जहां वो औरंगजेब की मृत्यु हो रही है फ्राइडे को 11 बजे के आसपास, जमा का नमाज पढ़ के उठ रहे हैं और 80 साल की उम्र में उनकी मृत्यु हो जा रही है. फ्राइडे का दिन 1707 इज इट. एंड देन विद इन द नेक्स्ट 50 ईयर्स द अनदर एमरजेंस ऑफ पावर कम्स इनटू इंडिया एंड वी ऑल नो द पॉलिटिकल बैटल एंड ईस्ट इंडिया कंपनी टेक्स ओवर. आश्चर्य होगा कि 1771 में उसने रेवेन्यू पे करना मुगल सल्तनत को, यानी जो ये बहादुर शाह आलम बैठा हुआ था उसको पे कर दिया. जब आलम ने रिमाइंड किया कि ट्रीटी ऑब्लिगेशन है, तुम हमें बंगाल का रेवेन्यू पे करोगे, तो वॉरेन हेस्टिंग्स कह रहा है उसको, विच 74 में फॉर्मल नलीफाई कर दिया कि द चार्टर ऑफ बंगाल इज थ्रू द पावर ऑफ सोर्ड. और ये 1857 में नहीं, 1803 में नहीं, जब दिल्ली के अंदर एंटर कर रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी, 1771 में ही, यानी कि 57 से लेके 71 कितने साल हुए, 20 साल नहीं हुए, हार्डली 13-14 साल हुए हैं. एंड ए न्यू पावर कम्स एंड अ ट्रेडिशनल पावर एंड सारा उसके बाद कॉलोनियल मॉडर्निटी का शुरू होता है, जिसको सेकुलरिज्म माइनॉरिटी राइट्स वगैरह से जोड़ के देखते हैं. उस समय तक अफगानिस्तान हमारा हिस्सा था. 1844 राजा रंजीत सिंह, 42 उनका डेथ हो रहा है, 48-47 के आसपास में पंजाब जो है वो, जिसका अफगानिस्तान भी टेरिटरी था, जम्मू कश्मीर पूरा टेरिटरी था, दे बिकम पार्ट ऑफ द ब्रिटिश प्रोविंस. और ये चलता है, फाइनली तुम देखोगे कि अफगानिस्तान कॉलोनियल टाइम्स पहले इंडिपेंडेंट कंट्रीज सेपरेट हो रहा है. मैं जानबूझ के हिस्टोरिकल ट्रैजेक्टरी ट्रेस कर रहा हूँ टू अंडरस्टैंड व्हाई अफगानिस्तान, क्योंकि मुझे अभी भी नहीं समझ में आ रहा है कि व्हाई अफगानिस्तान इसको लिंक किया गया है. तो अफगानिस्तान और हम देख रहे हैं कि फिर वहाँ से ये जो एक इंडिपेंडेंट कंट्री आ रहा है उसको दिया गया एज ए पार्ट ऑफ ए स्ट्रेटजी. ब्रिटिश परमिटेड अफगानिस्तान टू बिकम इंडिपेंडेंट, क्योंकि उनको भय था कि रसा जो है और इंडिया के बीच में ये एक बफर का एरिया काम करेगा और एक ऐसा टेरिटरी जिसमें बहुत ज्यादा फर्टिलिटी ऑफ सॉयल वगैरह नहीं है, आबादी बहुत कम है. सो इन ऑर्डर टू पुट इट एज ए बफर टेरिटरी जो बहुत ज्यादा काम का नहीं है उस समय के हिसाब से, टेक्नोलॉजी नहीं थी कि रिसोर्सेज कितने हैं वो सारी चीजें, तो उसको इंडिपेंडेंट होने दिया था. सिविलाइजेशन वाज नॉट पार्ट ऑफ इट एंड देयरफॉर वी फाइंड दैट अफगानिस्तान व्हेन इट बिकम्स इंडिपेंडेंट, 47 में इसका हिस्सा नहीं था. हाउ एंड व्हाई इट वाज लिंक्ड टिल नाउ आई नीड फर्दर द क्लैरिफिकेशन बिकॉज एज एन एकेडमिक वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस एज वेल. आई ट्राइड टू बट मैं इस पॉइंट पे कुछ बोलना चाहूंगा.
बाद में अभी हाँ क्वेश्चन अगर किसी को होगा तो आप लोग कर सकते हो अगर टाइम है यहाँ पर। तो ये दो तीन पॉइंट्स थे जो मुझे लगा कि इसको शेयर कर सकते हैं, विच वॉज विच रिमेन्ड कवर्ड। सो थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल दिस एंड लवली सेमिनार, थैंक्स। मैम क्योंकि सर ने अफगानिस्तान और बर्मा की बात की है तो जो मेरी समझ में कुछ बातें हैं, क्यों सरकार ने अफगानिस्तान को इंक्लूड किया और बर्मा को क्यों नहीं किया। तो ये भी फैक्ट है कि बहुत सालों से अफगानिस्तान और भारत के बहुत अच्छे संबंध थे और एज ए ट्रेडर अफगान से भी काफ़ी लोग भारत आते थे और हमारे भी लोग जाते थे, कई सारे सिख वहाँ पर बसे हुए हैं। और जब तालिबान वहाँ पर शुरू हुआ तो तालिबान ने एक एक करके आइडेंटिफाई करके इन काफ़ी सिखों के घरों को आइडेंटिफाई किया और उनको बोला कि या तो आप छोड़ के भाग जाए अलकायदा और ओसामा बिन लादेन के समय में, नहीं तो आप मार दिए जाओगे। उस समय बहुत सारे सिख परिवार वहाँ से भागकर इंडिया आए और उनमें से कई सारे लोग दिल्ली में भी आके बसे। अगर आप करोल बाग जाएंगे वहाँ पर गफ्फार मार्केट है, उस गफ्फार मार्केट में काफ़ी सिख ट्रेडर्स वहाँ पे हैं, उनमें से आधे से ज़्यादा लोग पश्तू में बात करते हुए नजर आएंगे। और जब वो दिल्ली में आए तो उनको बहुत प्रॉब्लम थी, उनको यहाँ के भी सिख एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं थे क्योंकि वो चाह रहे थे अगर हमें आपको भेजना भी है तो भेजिए, लेकिन हमारे बेटे और बेटियों की शादी हम यहीं करके जाना चाहते हैं, उनको नहीं ले जाना चाहते। तो इसलिए भी उनको इंक्लूड किया गया। जो बर्मा की बात कही, रोहिंग्या की बात आती है, तो जो रखाइन वाला एरिया है जो बर्मा में ज़्यादातर रखाइन एरिया में ही मुसलमान हैं, वहाँ पे भी इलीगल बांग्लादेशी इमिग्रेंट्स ज़रूरत से ज़्यादा घुस गया था और वो पूरा नॉर्थ ईस्ट के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है और उन रोहिंग्या मुसलमानों के साथ बांग्लादेशी मुसलमानों ने वहाँ के नेटिव पॉपुलेशन के ऊपर अत्याचार करने शुरू किए, जबरन बलात्कार हुए, धर्म परिवर्तन हुए। और उसके बाद जब इन बुद्धिस्ट लोगों ने रिटेलिएट करना शुरू किया तब ये लोग भागे हैं, और ये लोग भागे हैं तो बांग्लादेश के थ्रू भागे हैं। और इंडिया में भी अगर 50 यानी अगर एग्जांपल के तौर पे 50 रेफ्यूजी रोहिंग्या के नाम से घुसे होंगे तो उसमें से 30 बांग्लादेशी मुसलमान हैं जो अपने आप को रोहिंग्या साबित करना चाहते हैं। तो शायद यही कुछ बातें रही होंगी, इसलिए हमने बर्मा को इंक्लूड नहीं किया, अफगानिस्तान को इंक्लूड किया क्योंकि वहाँ से जो सिख हैं दिल्ली में करीब 10,000 अफगानी सिख रहते हैं और उसको विश्व हिंदू परिषद और आरएसएस ने ही बसाया और उनमें से काफ़ी परिवारों की शादियां भी कराई। इसके ऊपर और भी बहुत स्टोरी है लेकिन समय बहुत कम है। धन्यवाद। All of us must be having one or the other things to share, but we have already run out of time. And on that note, I may request Zahid to look into this matter and arrange part 2 of the similar or same topic wherein people can share more thoughts. On that note, I would like to thank all of you, and for a formal vote of thanks, would like to invite Gajendra, who is a research scholar in School of International Studies, JNU.